वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। अज जिहड़ा मसला गुरद्वारा अटारी साहब गुरसिखा ने लैके तुहाडे कोल पहुंचे ने पत्रकारां नूं खेचल पाई वीरां नूं, इह मैं कह लिया कि मूँह निक्का ते गल वड्डी आ। पिछले दिनी इंग्लैंड की धरती ते यूके दे विच गुरसिख श्री गुरु ग्रंथ साहिब सत्कार कमेटी के नाँ ते जिहड़े सिंघ सेवा करदे ने उन्होंने एक मंदिर दे विच जा के वेख्या, सिंधी मंदिर आ। उत्थे गुरु ग्रंथ साहिब सच्चे पातशाह का प्रकाश एक मेज़ ते एक टेबल ते करके मगर कुर्सी डाह के बहिंदे आ ते गाड़ी जिहड़े लोग कुर्सियां ते बह के गुरबाणी सुनदे आ पढ़दे आ ते नाल उत्थे डांस कीता जांदा। जदों अखीं वेख्या ते यूके दे जिहड़े ओह गुरसिख ने उन्होंने मंदिर वालियां नूं बेनती कीती कि असीं तुहानूं प्रबंध कर दिंदे आ कि गुरु ग्रंथ साहिब सच्चे पातशाह की जी माण मर्यादा वा साड़ी वो कायम रखी जाए, अं ग्रंथी सिंह का प्रबंध करांगे ते प्रबंध करके ते फिर तुसी इत्थे प्रकाश करो, अपमान गुरु साहब का ना करो। पर उन्होंने एक गल ना सुनी, उतों की पुलिस प्रशासन नू नाल लैके उन्हां सिंघां ने महाराज के पावन सरूप जिहड़े आ उतों खड़ के मंदिर के विचों ते सुभायमान गुरु घर कर दिते। पर दुख की गल यह हुई कि मंदिर वालियां नू कुछ बंदिया ने शह दिती, शह दे के कोर्ट के केस पाया गया। कोर्ट के केस यह पाया गया कि साड़ियाँ धार्मिक बुक जिहड़ियां असी मुल लईआं सीगियां वो साड़ियाँ चुरा के लै गए, उन्हां सिंघां ते कुछ बीबियां ते उन्होंने परचा मतलब कार्रवाई करवा दिती। वो थले वाली कोर्ट ने यह आर्डर कर दिते कि उन्होंने मुल खरीदे सी। दुख वाली गल आ जिहड़ी भाई साहब करन रहे आ, क्योंकि उन्होंने मुल खरीदे, उन्हों का अधिकार आ जिते मर्जी रखण। पर सिखो ਇਹ ਇੱਕ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਸਤੇ ਗਲਤੀ ਹੋਊ ਅੱਜ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅਵੇਸਲੇ ਰਹੇ ਤੇ ਇਸ ਮਸਲੇ 'ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅਵੇਸਲੇ ਰਹੇ ਤਾਂ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਤੁਹਾਡੀ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਗਲਤੀ ਹੋਊਗੀ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਇਹ ਮਸਲਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਚੁੱਕਿਆ ਜਾਂ ਕਿਹੜੇ ਸਿੰਘ ਨੇ ਚੁੱਕਿਆ, ਇਹ ਮਸਲਾ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਮਾਨ ਮਰਜ਼ਾਦਾ ਦਾ ਵਾ। ਇਹ 'ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਯੂਕੇ ਦੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ, ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਦੀਆਂ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਆ, ਉਹ ਤਾਂ ਭੁਗਤ ਵੀ ਲੈਣਗੇ। ਪਰ ਜੇ ਕੋਰਟ ਨੇ ਇਹ ਆਰਡਰ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਵਨ ਸਰੂਪ ਜਿਹੜੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਰੱਖਣ। ਪਰ ਇਹ ਇੱਕ ਬੜਾ ਚਿੰਤਾ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ, ਸਾਡੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਫੌਰੀ ਐਕਸ਼ਨ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੀਮ ਬਣਾ ਕੇ ਇੱਥੋਂ ਭੇਜਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਥੇਦਾਰ ਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਭੇਜਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਫੌਰੀ ਟੀਮ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਜੇ ਅੱਜ ਇਹ ਗੱਲ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਉਸ ਕੋਰਟ 'ਚੋਂ ਮਿਲ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮੁੱਲ ਲਏ ਨੇ, ਇਹ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਰਜ਼ੀ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਵੀ ਡੱਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਮਾਣ ਮਰਿਆਦਾ ਜਿਹੜੀ ਆ। ਵੇਖੋ ਮਾਣ ਮਰਿਆਦਾ ਮੰਦਿਰ ਦੀ ਆਪਣੀ ਆ, ਰੱਬ ਦੇ ਘਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਣ ਮਰਿਆਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਆ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਮਸੀਤ ਦੀ ਮਾਣ ਮਰਿਆਦਾ ਉਹ ਅਲੱਗ ਆ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਆ, ਰੱਬ ਦਾ ਘਰ ਆ। ਪਰ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਮਾਣ ਮਰਿਆਦਾ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਅਲੱਗ ਆ। ਜੋ ਸਾਡੇ ਪੁਰਖਿਆਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਮਾਣ ਮਰਿਆਦਾ ਸਿਖਾਈ ਆ, ਉਹ ਮਾਣ ਮਰਿਆਦਾ 'ਤੇ ਅੱਜ ਦੇ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਰਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇੱਕਜੁੱਟ ਹੋ ਕੇ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਮਸਲਾ ਵਾ, ਜੋ ਉੱਥੇ ਯੂਕੇ ਦੀ ਹੁਣ 30 ਤਰੀਕ ਆ, ਜੇ 30 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਕੋਈ ਫੈਸਲਾ ਆ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਉਹ ਮੰਦਰ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਹੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਇੱਕ ਬੜਾ ਦਰਦਨਾਕ ਅਤੇ ਬੜਾ ਇੱਕ ਘਾਟੇ ਵਾਲਾ ਹੋਊਗਾ ਸਿੱਖਾਂ ਵਾਸਤੇ। ਅਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਮੋਹਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਗਲਤੀ ਸੁਧਾਰ ਨਹੀਂ ਸਕਣਗੇ ਜੇ ਇਹ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ, ਜੇ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਐਕਸ਼ਨ ਨਾ ਲਿਆ। ਅਸੀਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਯੂਕੇ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਅਤੇ ਮੰਦਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਅਪਰਾਧ ਕਰ ਰਹੇ ਜੇ, ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਬੱਜਰ ਗਲਤੀ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਪਾਪਾਂ ਦੇ ਭਾਗੀ ਬਣੋਗੇ। ਮਾਣ ਮਰਿਆਦਾ ਮੰਦਰ ਦੀ ਅਲੱਗ ਆ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਅਲੱਗ ਆ, ਇਹਨੂੰ ਅਲੱਗ ਰਹਿਣ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਉਹੜਾ ਕੇਸ ਵਾਪਸ ਲਓ। ਅਤੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਫੌਰੀ ਆਪਣੀ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇ, ਯੂਕੇ ਭੇਜ ਕੇ ਦੇ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕੇਸ ਆ ਉਹ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖਲੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜੇ ਯੂਕੇ ਦੇ ਸਿੱਖ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ, ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਕਾਰਵਾਈ ਚੱਲਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹੁੰਚ ਕੀਤੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਉਹ ਮਿਲੇ ਆ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਮੀਡੀਆ ਰਾਹੀਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਸਾਡੀ ਬੇਨਤੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਸਤਿਕਾਰ ਕਮੇਟੀ ਪੰਜਾਬ ਜਥਾ ਸਿਰਲਥ ਖਾਲਸਾ ਅਟਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਇੱਕ ਗੁਰਮਤਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਪਿਛਲੀ ਦਿਨੀ ਯੂਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਸਿੰਘ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਸਤਿਕਾਰ ਹੈ, ਉਹ ਇੱਕ ਮੰਦਿਰ ਵਿੱਚ ਗਏ ਸਨ। ਉਹ ਮੰਦਿਰ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਨ, ਕੁਝ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਪੁਜਾਰੀਆਂ ਨੇ, ਮੰਦਿਰ ਦੇ ਪੁਜਾਰੀਆਂ ਨੇ ਅਲਮਾਰੀਆਂ 'ਚ ਬੰਦ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਸਨ। ਜਿਹੜਾ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਇੱਕ ਟੇਬਲ 'ਤੇ ਕਰਦੇ ਸਨ,
टेबल दे नाल ही कुर्सी रख के उते बैठ के महाराज दा प्रकाश करदे सन। ये भी मर्यादा दी लंघना सी। जदों श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी उतों वो सारे सिंह लै करके जिथे सतगुरां दा सुंदर आसन बनया होया सी उत्थे उन्हां ने सुभायमान कर दिते गए। पर उतों कुछ साडे लोकां ने भी उन्हां मंदर वाले पुजारियों नूं साथ दे के ते सिंह सेवा करन वालियां दे उपर उल्टा कोर्ट विच केस कर दिता गया है। कोर्ट में जिहड़ा केस किया गया है वह कोर्ट में लिखती जिहड़ा रिटर्न दिता कि साडियां धार्मिक बुकां वो चुक के लै के गए ने, डाका मारिया गया है कि ये सुप्रीम कोर्ट ने भी एक यानी कि कानून बनाया कि श्री गुरु ग्रंथ साहिब सिखा का जिंदा जागत गुरु है। पर उतों के लोगों अज तक समझ नहीं आई कि सचखंड श्री हरिमंदर साहब के अंदर जिहड़े श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी प्रकाश होंदे हन उह ही धन गुरु ग्रंथ साहिब जी इंग्लैंड के यूके मंदिर दे सन। पर जो सन्मान महाराज का हरिमंदर साहब के अंदर किया जाता है उही उत्थे होना चाहिए सी जिहड़े गुरु घर दे विच हुंदा है। उन्होंने मर्यादा दीआं धज्जियां डाईआं, गुरु ग्रंथ साहिब जी नूं काफ़ी लंबा समा अलमारियों च बंद रखिया। सिंह जिहड़े सेवा कर रहे ने उन्होंने उल्टा श्री अकाल तख्त साहब वालों भी आई हुई शिकायत ते कार्रवाई करवा रहे हैं। तो दूजा जिहड़ा उन्होंने बुका कहा है अदालत जिहड़ा केस लाया गया है असीं उन्हूं खंडन करते हैं बयान नूं कि जिहड़ा असल उन्होंने कार्रवाई होनी चाहिए है। जिहड़े श्री गुरु ग्रंथ साहिब नूं बुक कह रहे हैं कि साडियां धार्मिक बुकां लै गए ने, असीं मंग करते हैं यूके की सारी संगत कोलों कि संगत जी जे तुसीं इन्हां नाल जिहड़े बेदबी करन वालियां नूं साथ दिंदे रहे आउण वाले समय दे गुरु ग्रंथ साहिब की सेवा संभाल किसी ने नहीं जी करनी, करन वालियां दा साथ दिओ। यह मेरी बेनती है। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतिह। देखो जी 328 पाउंड रुपयों की गल ना करो तुसीं, जे श्रोमणी कमेटी मेरे नाल कल्ले नाल बह जाण ते बहन गुरु घर दे गुरु हरगोबिंद साहिब दे तख्त दे उपर ते बह के गल करन के ये धन गुरु ग्रंथ साहिब जी जिहड़े 500 तो वध एक बस च गए सन वह किथे गए, वह एक समुंदर दे कंढे बस लम्मा समा जिहड़ी खलोती रही उत्थे गुरु ग्रंथ साहिब की किन्नी बेदबी हुई उहदा हिसाब कौन देवेगा। जिहड़े रामसर की धरती ते अंदर गुरद्वारा साहिब जिथे गुरु ग्रंथ साहिब जी प्रकाशित होंदे ने अंग सारे छपदे ने उतों की वीडियोग्राफरी डॉक्टर ईश्वर सिंह दे कोल अजे तक सारी रिकॉर्ड है। वो जिहड़ा रिकॉर्ड ईश्वर सिंह लैके तो श्रोमणी कमेटी के जथा सत्कार कमेटी जथा सिर लत्त बह जाए तो जे असी गलत होवांगे, जे श्रोमणी कमेटी गलत होवे कि इन्नी महाराज की बाणी का निरादर हो रहा, इन्ने अंगा का निरादर हो रहा, इन्ना गुरु ग्रंथ साहिब की बेदबी हो रही है, ये जिन्ना चिर अपना सुधार नहीं करते श्रोमणी कमेटी वाले धर्म प्रचार कमेटी वाले उन्ना चिर लोगों पिंडा दे विच क्योंकि जागरूकता आएगी इन्हें वेख के क्यों ये खुद आप बेदबियां कर रहे हैं। आप श्री गुरु ग्रंथ साहिब वेच रहे ने, जिहड़ा वेचना शब्द तो बिल्कुल नहीं चाहिए कि कोई महाराज की भेटा नहीं होनी चाहिए, पर श्री गुरु ग्रंथ साहिब के जो सिद्धांत ने मर्यादा ने वह होनी चाहिए है कि श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी उत्थे होण जिथे पांच सिंह हाजिर महाराज के सवेरे प्रकाश करन वाले होण, शामां दे टाइम होण जिथे ये पहरे ते सिंह होण। इदां जे मर्यादा होगी तो फिर सतगुरां दा उत्थे प्रकाश होवे ते भेटा श्रोमणी कमेटी नूं धर्म प्रचार कमेटी नूं श्री अकाल तख्त जथेदार नूं यह लैनी चाहिए है कि संगत जी गुरु घर में देगिया चाहिए, अरदासिया चाहिए वा तो नाल पहरेदार चाहिए ने। जे तुसीं इह मर्यादा लागू कर लो कि गुरु ग्रंथ साहिब जी भेटा तो रह लै जो देखो जी अज भी गए ही ये कार्रवाई अं तो हूँ श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी रामसर सुभायमान कर रहे हैं। मेरी कल भी तरीक वा, मेरी जलंधर जलंधर भी तरीक आ, कभी मेरी टांडे तरीक होंगी है, जिन्या अं कार्रवाइया कराइया वा श्रोमणी कमेटी के प्रचार कार्रवाई करने तो भजते हैं, उन्होंने पता कि जे कार्रवाई कराई तो भड़ के सू कोर्ट बयान देने पैने ने। श्रोमणी कमेटी भी धर्म प्रचार कमेटी भी भजती है तो असं कला ठेका तो लिया नहीं है, इतने तो हर एक सिख का वर्दा संपर्दा क्यों नहीं जागदी, इन्नी बेदबी हो रही, अज भी श्री गुरु ग्रंथ साहब जी लैके आए ही हैं, पता ही आप जी उत्थे की बेदबी नहीं, मर्यादा की लंघना नहीं है। उल्टा अज जो तो असं रामसर धन गुरु ग्रंथ साहब जी लैके आए हैं, संगत जी मैं नहीं दस सकता जो उत्थे लोग करते हैं, जवां दा शब्द वरतते ने, कौन वरतते ने, कोई बाहरला नुमाइंदा नहीं, धर्म प्रचार कमेटी के श्रोमणी कमेटी गुरु ग्रंथ साहिब कितने जमा कराए, वेखो पैसे जमा कराई दे ने, कोई कागज जमा कराई दे ने, जो इलैक्शन होंगी उदो कराई दे ने, गुरु ग्रंथ साहिब ये नहीं कि प्रकाश किए हैं, जिन्होंने सानू मर्यादा दसनी उन्होंने आप नहीं मर्यादा बरे बरे। ये करके बेनती है संगत जी जी इंग्लैंड के यूके के सत्कार कमेटी सेवा कर रही है, असी उन्होंने नाल चटाणू खड़े हाँ, जी मर्यादा जिथे गुरु साहब का सत्कार नहीं हो रहा असी
मांग करते हैं कि सारिया संपर्दावान उन्होंने सिंगा साथ देन। जे तुम ना साथ देता आने वाले बच्चों ने जरूर तुम्हें पूछना जी। वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतह।